lecture I'm going to explain how we calculate the composition of a given buffer solution and how we can prepare the buffer solution. After watching this video, students can able to calculate composition as well as they can prepare the buffer solution of a given pH value. अगर आप बफर सॉल्यूशन की टाइप्स को देखो तो आपके पास दो इम्पॉर्टेंट टाइप्स होती हैं. एक आपके पास एसिडिक बफर और सेकंड आपके पास बेसिक बफर. एसिडिक बफर की अगर आप कंपोजिशन देखें तो दे आर कंपोज्ड ऑफ salt of strong base plus weak acid. So in case of composition of buffer solution, we have to determine the concentration of a salt of strong base and also the find the concentration of the weak acid. When we have provided the total concentration of acidic buffer solution, इट्स मीन दैट कि आपको टोटल आंसर बफर सॉल्यूशन की टोटल मोलैरिटी टोटल कंसंट्रेशन आपको प्रोवाइड की गई होगी किसी भी बफर सॉल्यूशन की किसी भी स्पेसिफिक पीएच के बफर सॉल्यूशन की आपको टोटल कंसंट्रेशन प्रोवाइड की गई होगी. यू हैव टू कैलकुलेट द कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट ऑफ द स्ट्रॉन्ग बेस एंड कंसंट्रेशन ऑफ वीक एसिड. That is, in this way you can calculate the composition of a acidic buffer, an acidic buffer. Similarly, if you have to find the composition of a basic buffer, then you can know that basic buffer are composed of salt of strong acid and plus weak base. So in order to find the composition of basic buffer, we have to determine the concentration of a given strong salt and concentration of weak base when we have provided the total concentration of basic buffer solution. Of a specific pH. That will be equal to 9, 10, 11, 12 and so on. And in this case the pH will be less than 7, that will be equal to 4, 5, 6, 3, 2 and so on. In this case the pH of a buffer solution will be equal to 10, 11, 12, 13 and so on. The second portion of this topic is how we prepare the buffer solution. इस पर्पस के लिए आपको क्या करना होगा कि फर्स्ट स्टेप में इन स्टेप वन वी हैव टू फाइंड द कंपोजिशन ऑफ अ गिवन बफर सोल्यूशन. वैन वी हैव प्रोवाइडेड द टोटल कंसेंट्रेशन ऑफ एसिडिक बफर आर बेसिक बफर एंड इन सेकेंड स्टेप वी यूज दिस कंसेंट्रेशन ऑफ वीक एसिड एंड वीक बेस and we have to calculate the grams of
in step 2 by using the concentration of weak acid and weak base that is obtained by the total concentration of a buffer solution, we have to determine the grams of strong salt and grams of weak acid in order to find how we can prepare the buffer solution. Simply आप इस तरह से करते हो buffer की preparation में. First of all आप buffer की composition find करते हो, आप given buffer की जो आपको provide किया गया हो 0.1 molar का, 0.2 molar का, 0.3 molar का and so on, जिस जो भी उसकी concentration हो उसको use करते हुए आप salt की concentration को find करते हो, weak acid की concentration को find करते हो. Similarly आप salt की concentration को find करते हैं और weak base की concentration को find करते हैं. जब आपने concentration उसके component की determine कर लेते हो तो उसके बाद आपने क्या करना होता है कि उस concentration को use करते हुए आपने respective salt के acid के salt के base के grams calculate करना होते हैं. और by taking these grams आपने क्या करना होता है specific amount of water में given amount of volume में उनको dissolve करके इन दोनों mixture को, इसको भी आप क्या कर लेते हो, इन grams को भी आप beaker में dissolve कर लेते हैं specific volume में, और इसको भी आप किसके dissolve कर लेते हो beaker में specific volume के साथ, और इन दो beakers को आपने क्या करना होता है आपस में join कर लेना होता है. Find first of all you find the grams. For example आपके पास salt के gram, आपने 0.1 gram आपके पास answer आया, आपने इसको mix किया water में 1 ml water में let's suppose, और इसी तरह से आप क्या करोगे इसके grams calculate करोगे, और इसके grams भी आपके पास 0.2 grams है, इसको भी आपने क्या करना होगा specific amount of water में इनको क्या करना होगा dissolve करना होगा. अब इन दो solutions को आप एक next beaker में ऐड कर देंगे, इसको भी और इसको भी, दैट यू कैन गेट अ बफर सॉल्यूशन. यू कैन प्रिपेयर अ बफर सॉल्यूशन ऑफ अ गिवन पीएच. तो इस परपज़ के लिए हमें दो स्टेप करना होते हैं फॉर द प्रिपरेशन ऑफ द बफर सॉल्यूशन. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड द कंपोजिशन ऑफ बफर सॉल्यूशन, एंड इन सेकेंड स्टेप वी हैव टू फाइंड द ग्राम्स ऑफ अ गिवन कंपोनेंट ऑफ बफर, एंड वी हैव टू डिसॉल्व इन अ स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ water, specific volume of water, and by dissolving these two component we mix these two component after dissolving salt and weak acid, then we get the buffer solution. So all the scheme of this topic will be explained when I resolve the numerical problem related to the composition of buffer solution as well as preparation of buffer solution. So first of all we prepare and find the composition of acidic buffer. Same procedure will be done for basic buffer. If in first step I want to calculate the composition of buffer solution, and I also trying to understand how we can calculate the composition of buffer solution. So for the composition of buffer solution, the question will be provided in such a way. If we have a question, we have a numerical, what is the composition of 0.1 molar sodium acetate buffer having pH is equal to 5.00. In this numerical we have to find the concentration of the composition of
the component of a buffer solution, then the total composition of buffer solution will be equal to 0.1 molar. It is total concentration of buffer solution. It is not the concentration of sodium acetate salt. It is total concentration of a buffer solution. And the pH of a buffer solution provide clear cut information that your buffer is acidic in nature. So as we, if we find the component of this acidic buffer, then first will be provided in the numerical, that is sodium acetate, and second is acetic acid, obviously, because acetic buffer are actually composed of strong salt of its strong base and weak acid. So the composition of buffer, the buffer is actually composed of two components. The first one is from given numerical data. First one is sodium acetate, and second component is acetic acid. When these two mix together, then sodium acetate buffer solution will be formed, having the total concentration of this solution, the total concentration that is obtained after the mixing of sodium acetate solution and acetic acid solution will be is equal to 0.1 molar. It's mean that the total concentration of your buffer solution is equal to 0.1 molar, and the pH of buffer solution will be equal to 5. We have to find the composition of the buffer solution, mean we have to find the concentration of acetate ion or sodium acetate. We have to find the concentration of this portion, sodium acetate and acetic acid, by using the data, that is 0.1 molar total buffer solution molarity and pH is equal to 5. From the above molarity, it is clear cut information that concentration of acetic acid and plus concentration of sodium acetate will be equal to 0.1 molar. Is equal to first equation. अगर आप numerical data को देखो तो आपकी first equation इस तरह से arise होती है, क्योंकि आपको total composition provide की गई है, तो it's mean कि acetate ion की कंसंट्रेशन प्लस एसिटिक एसिड की कंसंट्रेशन दैट्स विल बी इक्वल टू 0.1 मोलर. दिस इज इक्वेशन नंबर 1. नाउ हाउ वी कैलकुलेट द कंपोजिशन ऑफ दीस टू कंपोनेंट सॉल्ट एंड वीक एसिड. सो वी यूज अ रिलेशनशिप एन इक्वेशन इन ऑर्डर टू कैलकुलेट द कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट एंड weak acid, that is equal to pH is equal to pKa, because acetic acid is a weak acid, so we use the pKa plus log conjugate acid, that will be represented as A1 negative, and acetic acid, the concentration of acetic acid. That is the equation which is used to calculate the composition of the component of this acetic buffer solution. अब आपने ये देखना होगा कि आपके पास acetate ion
की कंसंट्रेशन आपको प्रोवाइड कर फाइंड करनी है और आपको एसिटिक एसिड की कंसंट्रेशन फाइंड करनी है इन इक्वेशन द ए व्हाट इज ए नेगेटिव एंड व्हाट इज एच ए. एच ए इज एक्चुअली द कंसंट्रेशन ऑफ अ वीक एसिड. That will be represented by HA and A1 negative is the concentration of conjugate base. In this buffer solution, sodium acetate and associate into its respective ion, then it give the conjugate base. That is sodium acetate. When it is dissociate into its respective ion, then it give sodium positive plus acetate ion. That is the conjugate base. This acetate ion will be represented as by conventionally HAC1 negative. So we put A instead of AC1 negative because AC1 negative represents the acetate ion that is the conjugate base of our given buffer solution. Similarly, the acetic acid is the your given acid of your given buffer solution, so it will be represented as HAC. Here we put HAC. Because we have to actually find the concentration of acetate ion. अगर आप concentration acetate ion की find कर लो और acetic acid की find कर लो तो आप एक by using the data above data. We can find the composition of each component by a given buffer solution. So for this purpose, they put the value of conjugate acid and conjugate base and acetic acid. Now putting the values in equation number 2, that is equation number 3. pH is equal to 5. pKa for the acetic acid, that will be equal to negative log of Ka, that will be equal to 4.76 plus log. We don't have the concentration of acetic acetate ion and acetic acid, so we don't put the concentration of acetate ion and acetic acid. AC1 negative over HAC. This portion is unknown. And we have to find this portion actually because we have to find the concentration of acetate ion. अगर आप concentration acetate ion की find कर लोगे तो आपके पास sodium acetate की concentration आप determine कर लोगे. अगर आप acetic acid की concentration find कर लोगे तो आप इस portion की concentration find कर लोगे. तो हम अपने question के problem को क्या कर लेंगे, resolve कर लेंगे. तो इस purpose के लिए ये हमारे पास दोनों थिंग्स जो हैं, ये दोनों कंसंट्रेशन आपके पास अननोन है. सो वी रीअरेंज द इक्वेशन इन सच अ वे इन ऑर्डर टू फाइंड दीज टू टाइप ऑफ कंसंट्रेशन. लॉग बाय रीअरेंजिंग आफ्टर रीअरेंजिंग इक्वेशन लॉग ए सी वन नेगेटिव ओवर HAC, that will be equal to 5 minus 4.76. After rearranging equation, we get answer 5 minus 4.76. That will be equal to 0.2.
को. इट्स मीन दैट कि आपका लॉग ऑफ एसिटेट आई ओवर लॉग ऑफ एसिटिक एसिड वैल्यू टोटल वैल्यू विल बी टोटल आंसर विल बी 0.24. बट वी हैव टू डिटरमाइन द कंसंट्रेशन ऑफ एसिटिक एसिड एंड कंसंट्रेशन ऑफ एसिटेट आई एसिटेट आइन एंड एसिटिक एसिड. सो टेकिंग द एंटी लॉग ऑफ दिस इक्वेशन ऑन बोथ साइड, दिस इक्वेशन इज एक्चुअली लॉग AC1 नेगेटिव ओवर HAC, दैट्स विल बी इक्वल टू 0.24. दिस इज द इक्वेशन नंबर 4. बाय टेकिंग बोथ साइड एंटी लॉग इन ऑर्डर टू फाइंड द कंसंट्रेशन ऑफ एसिटेट आइन एंड एसिटिक एसिड, so it is written as anti log is equal to anti log 0.24. log anti log से कैंसल आउट हो जाएगा. अब आपके पास जो फाइनल आंसर होगा वो होगा आपके पास कंसंट्रेशन ऑफ एसिटेट आइन over concentration of acetic acid, that will be equal to anti log shift log 0.24, that will be equal to 1.74. Now we again rearrange the equation in order to find the acetate ion. By rearranging equation we get result acetate ion concentration will be equal to cross multiplication 1.74 acetic acid. Concentration of acetic acid. अगर आप देखें तो आपने सोडियम एसीटेट से एसीटेट आइन अपटेन किए थे तो सोडियम एसीटेट की कंसंट्रेशन भी एसीटेट आइन की इक्वल होगी. अगर आप एसीटेट आइन की कंसंट्रेशन को डिटरमाइन करो तो दैट्स विल बी इक्वल टू द कंसंट्रेशन ऑफ सोडियम एसीटेट. सो वी कैन से दैट इन दिस इक्वेशन विल बी इक्वल टू AC1 नेगेटिव then plus that is equal to HAC, इसको represent करें HAC, that will be equal to 0.1. determine करें आप AC की value from this equation, HAC plus AC is equal to 0.1 molar. तो by rearranging this equation number A prime we can find the concentration of acetate ion. So concentration of acetate ion is equal to (0.1) minus concentration of acetic acid. Putting this value in equation this, because acetate ion will be equal to 0.1 minus acetic acid, so here we can put 0.1 minus concentration of HAC, rearrange the equation. If we rearrange the equation, HAC को आप इस तरफ ले जाओ बिकॉज सेम टर्मिनोलॉजी को सेम टर्मिनोलॉजी में आप रखें. 0.1 दैट विल बी इक्वल टू 1.74 HAC, और ये वाला आपके पास एसीटेट आइन जब इक्वेशन की इस तरफ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लस HAC.
1.74 में आप एक HGC ऐड करो, बिकॉज इसका जो आपके पास इसकी वैल्यू है वो आपके पास 1 है और इसकी वैल्यू आपके पास 1.74 है, तो इसको आप ऐड करें इसमें 1.74 में को जब आप 1 इसमें 1 प्लस करेंगे तो आपके पास 2.74 HAC कंसंट्रेशन दैट्स विल बी इक्वल टू 0.1 मोलर। आप इसकी देखें कंसंट्रेशन आपकी क्या आ जाएगी 0.1। अब आप इसको रेस कर दें या सिंपली वी कैन से दैट एच रेस नहीं करते अभी एच ए सी इज इक्वल टू कंसंट्रेशन ऑफ एच ए सी इज इक्वल टू 0.1 ओवर 2.74 दैट्स विल बी इक्वल टू 0.1 डिवाइडेड बाय 0.036 The concentration of acetic acid in a buffer solution that will be required to prepare 0.1 molar buffer solution is equal to 0.36. Now, using this equation, we also determine the concentration of acetate ion because two quantity are provided. एक आपके पास concentration of acetic acid provide है और एक आपके पास total molar solution की concentration provide है buffer solution की, तो आप acetate ion की आसानी से calculation कर सकते हो. So for this purpose आपको क्या करना होगा, आपको इस equation को again use करना होगा. AC1 negative plus HAC that will be equal to 0.1 molar according to the statement of your question, because total composition of the buffer acetic buffer will be equal to 0.1 molar. The concentration of acetate ion that is calculated is equal to 0.036 molar, that will be equal to 0.1. AC concentration will be unknown. So rearrange the equation. Concentration of acetate ion will be equal to 0.1 minus 0.036. That will be equal to 0.06. 5. So in by resolving this numerical we have to calculate the using the concentration of total buffer solution we calculate the concentration of acetic acid that is equal to 0.036 molar, and the concentration of the acetate ion or sodium acetate that will be equal to 0.035. अगर आप आंसर टैली करो, अगर आप इसको इसमें ऐड करें तो आपके पास टोटल आंसर विल बी 0.1. सो वी कैन टैली द क्वेश्चन इन ऑर्डर टू डिटरमाइन कि आइदर आवर क्वेश्चन आंसर विल बी ओके और नॉट. सो इफ वी सम अप दिस टू इक्वेशन मीन के कंसंट्रेशन ऑफ दिस एंड कंसंट्रेशन ऑफ दिस विल बी इक्वल टू 0.1 मोलर बिकॉज आवर टोटल सॉल्यूशन इज इक्वल टू 0.1 मोलर 0.036 प्लस 0.0635 दैट्स विल बी इक्वल टू 0.099 दैट्स विल बी राउंड ऑफ एंड इक्वल टू 0.1 मोलर. सो आवर आंसर इज ओके. द कंसंट्रेशन ऑफ अ गिवन सैंपल सॉल्यूशन द कंपोजिशन ऑफ अ गिवन बफर सॉल्यूशन इज 0.036 molar acetate ion or sodium acetate and 0.0635 molar acetic acid. So in this way you can calculate the composition of the buffer solution. दोबारा से आपको स्टेप्स रिवाइज कर लेती हूँ.
सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट आपको सबसे पहले बफर सॉल्यूशन की टाइप्स को डिटरमाइन करना होगा. सो वी डिटरमाइन द टाइप ऑफ बफर सॉल्यूशन दैट विल बी द एसिटिक बफर बिकॉज इट इज़ कंपोज ऑफ सोडियम एसिटेट एंड वीक एसिड दैट इज एसिटिक एसिड. द कंपोजिशन ऑफ टोटल सॉल्यूशन विल बी इक्वल टू 0.1 अकॉर्डिंग टू द स्टेटमेंट ऑफ द क्वेश्चन. सो वी कैन से कंसंट्रेशन ऑफ एसिटेट आयन प्लस एसिटिक एसिड इज इक्वल टू 0.1 मोलर. बाय यूजिंग Hazel-Belch equation we can find the concentration of acetate ion and acetic acid. For this purpose we rearrange the equation using equation put value after taking anti log, and after rearranging equation we have to determine the concentration of acetate ion that will be equal to 1.74 concentration of acetic acid. So in order to determine the concentration of acetate ion we use this relationship. By using this relationship we put the value of acetate ion and in this way we can calculate the concentration of acetate ion that will be equal to 0.36 molar. After that after calculating the concentration of acetic acid we have to determine the concentration of acetate ion. So aapne concentration of acetate ion ki calculate karna thi, then you can again use this equation and by putting the value of concentration of acetic acid and you can determine the concentration of acetate ion. So give the composition of a given buffer solution, the final result is the composition of given buffer solution that will be equal to 0.036 molar concentration of acetic acid and 0.063 molar 0.063 molar concentration of sodium acetate. अब अगर आपको इस तरह से क्वेश्चन दिया गया हो, इधर ये नहीं लिखा हो कि व्हाट इज द कंपोजिशन ऑफ दिस, ये लिखा हो जस्ट ये स्टेटमेंट हो, तो प्रिपेयर 0.1 मोलर सोडियम एसीटेट बफर ऑफ पीएच 5. अब आप क्या करोगे, इधर तक आपने कैलकुलेशन वैसे की एज इट इज करनी होगी. सबसे पहले आपने कंपोजिशन फाइंड करनी होगी एसिटेट आयन की और एसिटिक एसिड की, दैट्स विल बी इक्वल टू दिस आंसर. इसके बाद आपने क्या करना होगा, सेकंड स्टेप फॉलो करना होगा इन ऑर्डर टू प्रिपेयर द कंसंट्रेशन ऑफ प्रिपेयर द 0.1 मोलर बफर सॉल्यूशन. फॉर दिस पर्पस आपने क्या करना होगा, इस डाटा को यूज करना होगा दैट इज ऑब्टेन फ्रॉम दिस द कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्ट दैट इज सोडियम एसिटेट इज इक्वल टू 0.063 मोलर. अब आपने क्या करना होगा, प्रैक्टिकली आपने कंसंट्रेशन किसकी फाइंड करना होगी, ये इसकी वैल्यू आपके पास ऑब्टेन है, इसको यूज करेंगे कंसंट्रेशन ऑफ एसिटिक एसिड दैट्स विल बी इक्वल टू 0.36 मोलर. दीज आर द टू इंपॉर्टेंट डाटा दैट आर यूज टू प्रिपेयर द बफर सॉल्यूशन. आफ्टर फाइंडिंग द कंपोजिशन आपके पास दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर आए, एक इसकी कंसंट्रेशन और एक इसकी कंसंट्रेशन. अब आप प्रैक्टिकली कभी भी कंसंट्रेशन को यूज़ नहीं करते, आपको क्या करना होता है, ग्राम्स लेने होते हैं. ये भी आपके पास सॉल्ट सॉलिड फॉर्म में है और एसिटिक एसिड भी आपके पास सॉलिड फॉर्म में होता है, तो आपको क्या करना होगा, ग्राम्स कैलकुलेट करना होगा. अगर आपके पास एसिड लिक्विड फॉर्म में हो तो तब आप उसकी डेंसिटी को यूज़ करते हुए वॉल्यूम यूज़ मेजर करोगे. अगर आपके पास एसिड सॉल्ट फॉर्म में हो तो आपने क्या करना होगा, उनके ग्राम्स कैलकुलेट करना होंगे. तो हम ये देखते हैं कि सॉल्ट के ग्राम हमने कैसे कैलकुलेट करना होंगी. मोलैरिटी की रिलेशनशिप को अगर आप यूज़ करो, क्योंकि आपके पास अब गिवन डाटा में मोलैरिटी प्रोवाइडेड है, आप क्या करोगे, मोलैरिटी का फार्मूला यूज़ करते हुए आपने क्या करना होगा, ग्राम्स कैलकुलेट करने होंगे. मोलैरिटी इज इक्वल टू नंबर ऑफ मोल्स डिसॉल्व पर लीटर ऑफ द सॉल्यूशन. आपने क्या करना होगा कि लीटर ऑफ सॉल्यूशन में भी आप प्रिपेयर कर सकते हो और अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट आप 5 ml भी यूज़ कर सकते हैं. 5 को आप कन्वर्ट कर दें लीटर में. अब आपने क्या करना होगा कि मास ओवर
रिलेशनशिप आप यूज करेंगे, मास मोलैरिटी इज इक्वल टू मास ओवर मॉलिक्यूलर वेट मल्टीप्लाई बाय वन ओवर वॉल्यूम इन लीटर। अब आप क्या करोगे, क्या लेट्स सपोज आई वी हैव टू प्रिपेयर नॉट इन वन लीटर, मैं आपको ये कहती हूँ कि आप 10 ml में प्रिपेयर करो इसको, इस बफर सॉल्यूशन को आपने 10 ml में प्रिपेयर करना है, तो आप क्या करोगे कि इस वॉल्यूम को 10 को डिवाइड कर दोगे 1000 पे, तो आपके पास आंसर क्या आएगा 0.01 लीटर। आपने फर्स्ट ऑफ ऑल लीटर कैलकुलेट किए, रीअरेंज करें इक्वेशन को, मास डिटरमाइन करें सोडियम एसीटेट का, मोलैरिटी मल्टीप्लाई बाय एम वेट मल्टीप्लाई बाय वॉल्यूम इन लीटर। अब आप देखिए मोलैरिटी आपने क्या थी आपके पास, ये वाली, आप इसको प्रोवाइड करें 0.063 मल्टीप्लाई करें इसका मॉलिक्यूलर वेट और मल्टीप्लाई करें आप इसके वॉल्यूम, ये आपके पास क्या आ जाएंगे, ग्राम्स आ जाएंगे। अगर आपके पास सॉलिड स्टेट में होगा तो आपने ये ग्राम्स लेकर 10 ml में डिजॉल्व कर लेने होंगे। टोटल वॉल्यूम आपने 10 ml रखा, इसका मतलब ये है कि आपने थोड़े से वाटर में अलग से बीकर में क्या करना होगा, इसको डिजॉल्व करना होगा, अलग से बीकर में डिजॉल्व करना होगा, उसमें आपके पास 10 ml वाटर नहीं होने चाहिए, या मजरिंग फ्लास्क में आपने टोटल वॉल्यूम 10 ml करना है, तो आप 10 से कम वाटर को यूज़ करेंगे और आपने इसको क्या करना होगा, डिजॉल्व करना होगा। इसी तरह से आप एस्टिक एसिड की कंसंट्रेशन इसके मोल्स को ग्राम्स को फाइंड कर लोगे। अगर आपके पास एस्टिक एसिड मीन कि आपका एसिड, आई डोंट टेल यू द कन्फर्म आंसर कि आइदर इट इज़ इन सॉलिड स्टेट और लिक्विड स्टेट, बट आई जस्ट जनरलाइज यू कि अगर आपके पास सॉलिड होगा तो आप इधर से इस तरह से कैलकुलेट करके एस्टिक एसिड के ग्राम भी आप इसमें ऐड कर देंगे, टोटल वॉल्यूम 10 ml कर लेंगे, तो आपके पास बफर पीएच 5 का बन जाएगा। लेकिन अगर आपके पास एस्टिक एसिड सॉलिड स्टेट में नहीं होगा, लिक्विड में होगा, तो ये आपने खुद डिटरमाइन करना होगा कि इट इज़ सॉलिड और लिक्विड, बिकॉज आई एक्सप्लेन यू इन लास्ट लेक्चर्स। तो आपने क्या करना होगा, अगर आपके पास कोई भी इनमें दोनों में से कोई भी मीन कि ये आपके पास लेट्स सपोज हम कह देते हैं, आई डोंट कन्फर्म यू कि आइदर इट इज़ सॉलिड और लिक्विड, बिकॉज यू हैव टू कन्फर्म कि इट इज़ सॉलिड और लिक्विड। अगर आपके पास सॉलिड होगा तो आप इसी तरह से ग्राम्स कैलकुलेट करके, ग्राम वेट करके इस बीकर में आप ऐड कर लेंगे, बीकर को स्मॉल क्वान्टिटी में आप डिजॉल्व करके मेजरिंग फ्लास्क में अप टू द मार्क 10 ml तक फिल कर लोगे, तो आपके पास बफर सॉल्यूशन प्रिपेयर हो जाएगा। अगर आप ये चाहते हैं कि ये आपके पास, लेट्स सपोज हम ये कहते हैं कि आपका कोई भी एसिड आपका लिक्विड स्टेट में हो, तब आपको क्या करना होगा, तो आप इधर से आप ग्राम्स लेंगे, ग्राम्स आप कैलकुलेट करके, दैट्स सपोज हम ये कहते हैं कि आपके पास 0.1 ग्राम है, फिर आपने क्या करना होगा कि इसकी डेंसिटी देखनी होगी एस्टिक एसिड की, डेंसिटी इज इक्वल टू किसी भी लिक्विड की मास ओवर वॉल्यूम, तो आपने क्या मेजर करना होगा, वॉल्यूम मेजर करना होगा, डेंसिटी आपको प्रोवाइडेड होगी, दैट्स विल बी सपोज वो भी आपके पास डेंसिटी हो 0.5 आपके पास डेंसिटी है, इधर आपके नहीं इसके मास, ये आपके कैलकुलेटेड मास, इट इज़ नॉट दिस मास दैट इज़ कैलकुलेटेड बाय दिस आंसर, ये मैंने सपोज आपको एग्जांपल दी, ये 0.1 है और उसके नीचे आपने क्या करना होगा वॉल्यूम, तो वॉल्यूम को आप रीअरेंज कर लेंगे, इसको इक्वेशन को वॉल्यूम रीअरेंज करें, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करें, तो आपके पास वॉल्यूम इज इक्वल टू 0.1 ओवर 0.5। इस तरह से आपने क्या करना होगा, ml लेने होंगे इसके, आपने गिवन एसिटिक एसिड के या गिवन एसिड के जो आपके पास लिक्विड स्टेट में होगा, और इस ml को विद द हेल्प ऑफ पिपेट आपने मेजर करना होगा, और मेजर करके आपने इसमें क्या करना कर देना होगा, फाइनल ऐड कर देना होगा। आप स्पीकर में आपने 10 ml कोनिकल फ्लास्क में, मेजरिंग फ्लास्क में, तो स्मॉल क्वांटिटी में आपने एसिड ऐड किया, उसको वाटर में डिसॉल्व कर लेंगे, फिर आप मेजरिंग फ्लास्क लेंगे, उसमें आपने एसिड का सॉल्यूशन और अपने सॉल्ट का सॉल्यूशन आपने क्या करना होगा, ऐड करना होगा, इस उन बीकर्स को थोड़ा वाटर से रिंस ऑफ करेंगे और अप टू द मार्क आप फिलअप कर लोगे 10 ml तक, तो ये आपके पास 10 ml बफर सॉल्यूशन आपकी कंपोजिशन 0.1 मोलर का प्रिपेयर हो जाएगा। इफ़ यू हैव डोंट क्लियर दिस लेक्चर तो यू कैन कमेंट, एंड आई डोंट एक्सप्लेन
अगेन सेइंग कि यू डोंट एक्सप्लेन कि आइदर एसिटिक एसिड इज इन लिक्विड स्टेट और सॉलिड स्टेट, बिकॉज इट इज़ योर टास्क टू फर्स्ट ऑफ ऑल सी कि एसिटिक एसिड इज इन लिक्विड स्टेट और सॉलिड स्टेट. तो आपने कंपोजिशन के बाद का जो पोर्शन है वो आपने खुद रिजॉल्व करना होगा. रिजॉल्व कर आफ्टर रिजॉल्विंग द कंपोजिशन पोर्शन यू हैव टू सेंड आंसर, सेंड मी आंसर इन दिस वे आई कैन चेक एंड सी यू यू कैन गॉट द पॉइंट और नॉट. तो आपने क्या करना होगा, सबसे पहले आपको दोबारा अगेन बता देती हूँ, आपके पास कंसंट्रेशन आपकी जो प्रोवाइड हुई कंपोजिशन की वो आपने फाइंड कर ली. आपने ये देखना होगा कि आपका सॉल्ट तो आपके पास सॉलिड स्टेट में है, आपका एसिड इफ़ इट इज़ सॉलिड स्टेट और लिक्विड स्टेट. अगर आपका एसिड लिक्विड स्टेट में हो तो आप ग्राम्स जैसे सॉल्ट की कैलकुलेट करोगे वैसे एसिड की कैलकुलेट करोगे और इन ग्राम्स को आपने क्या करना होगा, रिलेशनशिप यूज़ करना होगा डी इज इक्वल टू एम ओवर वी. इस एसिड की आपके पास बॉटल के ऊपर डेंसिटी मेजर होगी, डेंसिटी गिवन होगी, तो उधर से आप क्या करेंगे डेंसिटी लेंगे और डेंसिटी लेते हुए आपने इन ग्राम्स को इधर पुट करके वॉल्यूम मेजर करना होगा. विद द हेल्प ऑफ पिपेट आपने इसको पिपेट आउट करना होगा, इस एसिड को गिवन अमाउंट को पिपेट आउट करने के बाद आपने मेजरिंग फ्लास्क में इसे क्या कर देना होगा, ऐड कर देना होगा और आपने सॉल्यूशन इसका सॉल्यूशन बनाना होगा और उसके बाद आपने स्मॉल अमाउंट में जो आपने सॉल्ट का सॉल्यूशन बनाया वो भी इसमें ऐड कर देंगे और अप टू द मार्क 10 ml तक आप फिल कर लेंगे. द योर क्वेश्चन इज प्रिपेयर द पॉइंट. आपका क्वेश्चन ये है कि द न्यूमेरिकल योर असाइनमेंट आर क्वेश्चन यू हैव टू प्रिपेयर एंड चेक आंसर इन ऑर्डर टू प्रैक्टिस, बिकॉज प्रैक्टिस मेक मैन परफेक्ट. प्रिपेयर सोडियम एसीटेट बफर ऑफ पीएच 10 सोडियम एसीटेट बफर ऑफ पीएच 4 इन 5 ml डिस्टिल्ड वाटर. न्यूमेरिकल को रिजॉल्व करें एंड सेंड मी आंसर. इफ यू डोंट रिजॉल्व देन सी इट लेटर, बट यू हैव टू रिजॉल्व आफ्टर वॉचिंग दिस वीडियो कंप्लीटली. यू हैव टू रिजॉल्व दिस न्यूमेरिकल. प्रिपेयर 2.2 मोलर सोडियम एसीटेट बफर सॉल्यूशन ऑफ पीएच 4 व्हेन यू हैव प्रोवाइडेड 5 ml डिस्टिल्ड वाटर. क्या आपको टोटल वॉल्यूम कितना करना है, 5 ml करना है, तो आप ये देखेंगे कि किस तरह से आप इसको कैलकुलेट करें.